आज पहली बार हम हमारी गाड़ी में दाल बाटी बनाने वाले हैं। चलो आओ बताता हूँ शुरू से। कल पूरी रात सफर तय करने के बाद फाइनली सुबह 10 बजे हम पहुंच जाते हैं जहाँ पर हमारी गाड़ी खाली होनी थी आंध्र प्रदेश के अंदर। और यहाँ पर पहुंचते ही हमारी गाड़ी खाली भी होने लग जाती है। और इस बार हमारी गाड़ी मुर्गी फार्म पर खाली हो रही थी। फिर मैं खाना बनाने लग जाता हूँ और सबसे पहले मैं बाटी बना लेता हूँ और बाटी को अच्छे से घी में चौपड़ कर रख देता हूँ। कुकर निकाल कर उसमें दाल बनाने लग जाता हूँ क्योंकि दाल बगैर बाटी अच्छी नहीं लगती है। फिर रात को गाड़ी को लेकर निकल जाते हैं लोड के लिए। बोलो जय श्री राम।